Assalamu alaikum viewers, this is Shahrukh Awan from Daily Morning News. As you know that our organization is highlighting those personalities who have been highly professional. They are doing their job quite diligently and emerge as the most professional officers. Guess what, we have a special guest today, and that is Mr. Hassan Javed Bhatti, who is the ASP Shadman. So let's have a conversation with him and get to know his views regarding the current law and order situation. And we're going to ask some few questions on the crime scene investigation. Let's have a conversation with him. Assalamu alaikum, sir. Wa alaikum assalam. Sir, let me ask, first of all, how long have you been serving in the police department? For that, I am extremely grateful to you. Right. You've taken out time today and come here for my interview. All right. And I've been serving in police service of Pakistan for the last 4.5 years. And you have been appointed as an ASP, right? Yes, I was appointed as an ASP. And I've previously served in integration districts, Mirpur Khas, Sangar, and Mawsha. Then I served for a year in FC in Delhi. And now I've been posted in Karachi for the last 4 months. Alright, that's a good exposure, and I must say that that is quite, I must say, a prison. So let me ask, sir, that we talk about the crime scene investigation on the current scenario. That we are facing difficulties, some sort of difficulties in a sense, in some sense that there's no such kind of, I must say, facilities where we can, you know, do the better criminology and we can do the, you know, better crime scene investigation. What do you suggest? What parameters should we take? First of all, I would like to inform you that we have specialized crime scene units. All right. Whenever a crime happens, the crime scene unit goes there and they take the fingerprints and other things that are required at the crime scene. Aur wahan pe tamam jo hai is tarah ke mamla geo fencing ka data bhi liya jata hai aur is tarah ki cheezein. Ye aapki baat sahi hai ki kafi improvement ki aur zarurat bhi hai. Main samajhta hu ki jo maujooda hamari police ki leadership hai uska bahut zyada focus hai is tarah ki crime scene units ki taraf bhi aur investigation units ki taraf bhi. To unko equip bhi kiya ja raha hai, usko focus bhi kiya ja raha hai. नेसेसरी मैन पावर भी दी जा रही है ताकि जो कमजोरियां हैं या वीकनेसेस हैं उनको रिमूव किया जाए और हमारी इन्वेस्टिगेशन साइड भी स्ट्रांग हो. ऑलराइट सर, मुझे बताइएगा कि मददगार 15 की हम बात करें, मोस्ट प्रोबेबली हम जो सिटीजन हैं वो एक्सपेक्ट करते हैं कि विद इन मिनट्स हमें जो है एक रैपिड सर्विस प्रोवाइड फराहम की जाए. तो उस हवाले से सर क्या कहते हैं, क्या डेवलपमेंट होनी चाहिए? देखें, मददगार 15 पे बहुत ज़्यादा फोकस है और काफ़ी ज़्यादा मैन पावर भी दी गई है और गाड़ियों की भी कंडीशंस काफ़ी अच्छी है और अभी शिफ्ट वाइज चल भी रहे हैं. 8 घंटे की शिफ्ट है और कुछ तो पुलिस स्टेशन ऐसे हैं जहाँ पे राउंड द क्लॉक अवेलेबल है 15 की सर्विस. और मैं समझता हूँ कि जैसे मुझे 4 महीने हुए यहाँ पे, तो इन 4 महीनों में भी उनके रिस्पॉन्स टाइम में काफ़ी इम्प्रूवमेंट आई है. तो आई थिंक कि मतलब अगर पहले 14-15 मिनट रिस्पॉन्स टाइम था तो वो कम हो के 10 या उससे भी कम हुआ है और लोग इसको बहुत अप्रिशिएट करते हैं कि राउंड द क्लॉक अगर हम 15 पे कॉल करते हैं तो वो जिस चीज़ से वी यूज टू नहीं थे उनका रिस्पॉन्स बहुत ज़्यादा क्विक है. और इवन आप मोस्टली जगह पे तो ये ड्यूरिंग डिफेंस पहुँच जाते हैं और हमारे सेंट्रल ज़िले में तो लाइव इनकाउंटर्स भी हुए हैं. तो मेरा ख्याल है कि काफ़ी इम्प्रूवमेंट्स हुई हैं और मुझे पता है कि इस पर मज़ीद काम किया जा रहा है और इसको एक सेंट्रलाइज बेहतर सिस्टम करने के लिए मज़ीद कोशिश की जा रही है. ऑलराइट, दैट्स वेरी इंफॉर्मेटिव एंड अ गुड कंट्रीब्यूशन इन पुलिस डिपार्टमेंट इन ऑर्डर टू इम्प्रूव इन पुलिसिंग. और हम बात करेंगे सर स्ट्रीट क्राइम के हवाले से. स्ट्रीट क्राइम दिन ब दिन मतलब बेकाबू होता जा रहा है. मुमकिन तौर पर पुलिस अपनी काविशों में मसरूफ है, नो डाउट. वो अपनी सर्विसेज दे रहे हैं और इवन तो शहादतें भी हो रही हैं, लेकिन थोड़ा सा जो कामयाबी का जो रेशो है जहाँ तक देखा जाए, जो कराची था बेसिकली पिछले सालों में अगर देखा जाए वो 6th डेंजरस सिटीज में था और अब माशाल्लाह से 93rd है आई बिलीव. तो उसके हवाले से थोड़ा सा बताएं सर, ये बैक टू बैक प्रॉब्लम आ रहे हैं, इसको कैसे सॉल्व करेंगे? लेकिन ये आपने खुद ही मेंशन कर दिया कि 6th नंबर से 93 नंबर पर चला गया, ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है. दिस इज जस्ट नॉट अ फिगर, ये आप कम्प्लीटली डिफरेंट डायमेंशन होती हैं. अब देखें, इस क्राइम की बहुत सारी डायमेंशन होती हैं, उसमें इकोनॉमिक, पोलिटिकल और सोशल रीजन भी होते हैं जिनको हम लोग एज पुलिस पर्सन हम उसको चेंज नहीं कर सकते. और स्पेशली कमिंग टू माय सब डिवीजन, इट इज़ वन ऑफ द टफेस्ट सब डिवीजन इन कराची आई वुड से, स्पेशली विद रिस्पेक्ट टू स्ट्रीट क्राइम. एग्जैक्टली. और मेरे दोनों जो पुलिस स्टेशन हैं दे आर इन्फेक्टेड विद स्ट्रीट क्राइम. लेकिन इसमें मैं आपको बताता जाऊँ कि मेरे जो SSP सेंट्रल हैं वो बहुत सपोर्टिव हैं. उनसे हमने रिक्वेस्ट की थी कि हमारी मैन पावर कम है
जितना क्राइम उसके लिहाज होना चाहिए, तो उन्होंने मुझे एडिशनल फोर्स दी है ऑलमोस्ट अराउंड 100%, और उनको हम दो शिफ्ट्स में चलाते हैं, उसको हम फाइटर स्क्वाड कहते हैं, इसमें 24 मोटरसाइकिल्स हैं और हम उनको बेस में निकालते हैं, और तकरीबन एक महीना हो गया इस चीज़ को, और इसमें काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट्स आई हैं, काफ़ी ज़्यादा रिकवरीज हुई हैं, एंड आई वुड से कि एटलीस्ट 33% जो मेरा स्ट्रीट क्राइम है उसमें कमी हुई है, लेकिन इसको हम मज़ीद इफेक्टिव कर रहे हैं, और इस सिलसिले में और भी हमने स्ट्रेटजीज, जैसे हमारी लीडरशिप एडिशनल आई जी साहब, SSP साहब, DIG साहब गाइड करते हैं, हम उन पर अमल कर रहे हैं, जिसमें एक ये कि हम ड्रग एडिक्ट्स पे बहुत ज़्यादा क्रैक डाउन कर रहे हैं, क्योंकि हमारा एक्सपीरियंस ये कहता है कि ऑलमोस्ट 80% जो है स्ट्रीट क्राइम उसमें ड्रग एडिक्शन हो रहा है. ड्रग ऑब्वियसली यू आर राइट एब्सोल्युटली. सो वी टॉक अबाउट द डेवलपमेंट्स इन पुलिस. करंट IGP करीम इमाम साहब ने काफ़ी पुलिस में इंप्रूवमेंट के लिए जो है इकदाम किए हैं, और अगर वेलफेयर के हवाले से बात की जाए, उन्होंने वेलफेयर की, पुलिस वेलफेयर के लिए काफ़ी काम किया, उस हवाले से थोड़ा सा आगाह करें सर. ये आपकी बात 100% ट्रू है, एंड इसमें थोड़ी सी हमारी बदकिस्मती ये कि जब सर आए तो हमारी ट्रांसफर FC में होगी, एंड वी मिस्ड वन ईयर ऑफ हिज टेन्योर. लेकिन जब से हम आए हैं 4 महीने से, और हमने प्रीवियसली भी सर ने मीटिंग भी की, उसमें अपनी अचीवमेंट्स का भी उन्होंने बताया, तो आई वुड से कि वो रिमार्केबल अचीवमेंट्स हैं, और ही हैज प्लेड द रोल ऑफ पुलिस कमांडर, जो IG साहब का रोल होता है, पॉलिसी सेट की है उन्होंने, डायरेक्शन दी है फोर्स को, और बहुत सारे पॉजिटिव उन्होंने कंट्रीब्यूशन की है सिंध पुलिस के लिए. तो हम फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस कर रहे हैं कि उनकी बड़ी इनोवेटिव थिंकिंग है, आउट ऑफ द बॉक्स सोल्यूशन हैं, एंड आई वुड से कि वो बिल्कुल कमांडर वाला रोल प्ले कर रहे हैं. सर, पुलिस और आवाम की कोऑर्डिनेशन बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए, क्या इकदाम लेने चाहिए? मोस्ट प्रॉब्ली आवाम को अक्सर बेशतर शिकायत रहती है कि हमें जो है प्रॉम्प्ट सर्विस मिले, प्रॉम्प्ट आंसर्स मिले, प्रॉम्प्ट हमारी जो एक्शन हो, उसके हवाले से थोड़ा सा बताएं. देखिए, इसमें वंस अगेन मैं अपनी लीडरशिप को क्रेडिट दूंगा, और स्पेशली जो मेरे SSP हैं आरिफ असलम राव साहब, वो बहुत ज़्यादा सपोर्टिव हैं और मुझे गाइड भी करते हैं, और कम्युनिटी पुलिसिंग पे हमारा बहुत ज़्यादा फोकस है. एटलीस्ट आई एम टॉकिंग अबाउट माई ओन सब डिवीजन, इसमें मैंने कुलीग चैरी भी की है, इसमें मैं मुख्तलिफ स्कूल्स में जाकर मुख्तलिफ इशूज़ पे लेक्चर भी दिए है, और आने वाले दिनों में यूनिवर्सिटीज़ में भी जाने का इरादा रखता हूँ कि सिविक सेंस के लिहाज से हम मिसलिनियस किस्म के टॉपिक्स को कवर करें, लोगों को एजुकेट करें, स्पेशली विद रिस्पेक्ट टू ड्रग्स, उसके लिहाज से, एंड हाउ टू मेक योर सेल्फ सेफ इन सिटी लाइक कराची, अपना घर कैसे आप सेफ कर सकते हैं, बाकी सिविक सेंस की काफ़ी सारी चीज़ें. तो ये गैप जो आप कह रहे हैं, इसको रिमूव करने के लिए बहुत सारे इकदाम मैं कर चुका हूँ, और आने वाले दिनों में मज़ीद भी करेंगे इंशाल्लाह. That is really remarkable, and I must say, appreciable. Let me ask, sir, ये जो हमारे पुलिस जवानों के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे आप? पुलिस जवानों के लिए सिंपल सा मैसेज ये है कि आप पुलिस की नौकरी ऐसी है कि आप अपने लिए जन्नत भी कमा सकते हैं और दोजख भी कमा सकते हैं, ऑप्शन आपकी अपनी है. तो जो बंदा खलूस से अच्छी इंटेंशन से काम करेगा उसके लिए जन्नत है, और जन्नत ही हासिल करनी चाहिए. हमारा मजहब भी ये सिखाता है कि उसके लिए हमें कोशिश करनी चाहिए. तो जब जो सुकून लोगों की खिदमत करके और सीधे रास्ते पे चल कर है, वो किसी और चीज़ में नहीं. तो ये अल्लाह ने हमें रिस्पॉन्सिबिलिटी भी दी है, और उसके साथ साथ चांस भी दी है कि हम अपनी आखिरत को संवार सकें. तो बस ये चीज़ ज़हन में रख के लोगों को, पुलिस वालों को, लोगों की खिदमत करनी चाहिए. थैंक यू सो मच फॉर योर प्रेशियस टाइम. ये थे हमारे साथ ASP हसन जावेद भट्टी, और मैं आपका होश शाहरुख अवान आपसे इजाज़त चाहता हूँ अगले सेशन तक के लिए. और डोंट फॉरगेट कमेंट, लाइक एंड शेयर पोस्ट अगले सेशन तक के लिए. अल्लाह हाफिज़.